दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, रावल रतन सिंग को छल से कैद किया खिल जी ने, काल जई मित्रों से मिलकर दगा किया खिल जी ने, खिल जी का चित चोड दुर्ग में एक संदेसा आया, जिसको सुनकर सक्ति सोर्य पर फिर अधियारा छाया, दस दिन के भीतरन पद्मनी का डोला यदी आया, यदी ना रूप की रानी को तुमने दिल्ली पहुचाया, तो फिर राणा रतन सिंग का सीस कटा पाओगे, साही सर् मानी तो पीछे पचताओगे, यह दारूड संवाद लहर सा दोर गया रणभड में, यह बिजली की तरह छितिज से फैल गया अंबर में, महरानी हिल गई सक्ति का सिंहासन डोला था, था सतित्व मजबूर जुल्म बिजैस्वर में बोला था, रुष्ट हुए बैठे थे से पती गोरा रणधीर, जिन से रण में भै खाती थी खिल जी की समसीर, अन्य अकेलो मेवारी जो धारन छोड़ गए थे, रतन सिंह की संधी नीती से नाता तोर गए थे, पर रानी ने प्रथम बीर गोरा को खोज निकाला, बन-बन भटक रहा था मन में तिरिस्कार की ज्वा गोरा से पदमिनी ने खिल जी का पैगाम सुनाया, मगर बीर ता का अपमानित ज्वार नहीं मिट पाया, बोला मैं तो बहुत तुछ हूँ राजनीती क्या जानू, निर्वासित हूँ राज मुकुट की हट कैसे पहचानू, बोली पदमिनी समय नहीं है बीर क्रोध करने का अगर धरा की आन मिट गई घाव नहीं भरने का, दिली गई पदमिनी तो पीछे पच्ताओगे, जीते जी राजपुती कुल को दाग लगा जाओगे, राडा ने जो कहा किया ओ माप करो सेनानी, यह कहकर गोरा के कदमों पर जुकी पदमिनी रानी, यह क्या करती हो गोरा प खिर धधक उठा था सोला, महरानी हो तुम सिसोदिया कुल की जगदंबा हो, प्रान परतिष्ठा एक लिंग की जोती अगनी गंधा हो, जब तक गोरा के कंधे पर दुर जैसीस रहेगा, महा काल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा, तुम निश्चिंत रहो महलों में खेगा के सडिया तलवारों का पानी, राणा के सकुसल आने तक गोरा नहीं मरेगा, एक पहर तक सर कटने पर धर जिद्ध करेगा, एक लिंग की सफत महरारा वापस आएंगे, महा पर लेके घोर प्रबंजन भी नरुक पाएंगे, सब्द सब्द मेवारी सेनापती का संकर के डमरू में जैसे जायेगी बीरभवानी, जिसके कारण मिटी भी चंदन है राजस्थानी, दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, पर पानी प्यासा बैठा था ज्वाला पी लेने को, गोरा का आदे सजगे साथ सो डोले, और बांकूरे बदल से गोरा सेना पती बोले, खबर भेज दो खिलजी पर पदमनी स्वेम आती है, अन्य साथ सो सखिया भी ओ साथ लिए आती है, स्वेम पदमनी ने बादल का कुमकुम तिलग किया था, दिल पर पत्थर रख कर भीगी आँखों से ब भीर सकते थे, हर सैनिक सेना पती था लाखों से लर सकते थे, एक एक कर बैठ गए सजगे डोलिया पल में, मर मिटने की होर लग गई थी मेवारी दल में, हर डोली में एक बीर था चार उठाने वाले, पाँचों ही संकर के गर की तरह समर्मत वाले, बजा कुंच का संग सैनिकों ने जैकार लगाई हर हर महादेव की धौनी से दसो दिशा लहराई गोरा बादल के अंतस में जगी जोत की रेखा मात्री भुमी चित चोड़ दूर्ग को फिर जी भर कर देखा कर अंतिम परनाम चड़े घोरों पर सुभट अभिमानी देख भक्ती की निकल पड़े लीखने ओ अमर कहानी जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी जा पहुची डोलिया एक दिन खिल जी के सरहद में उधर दूत भी जा पहुचा खिल जी के रंग महल में बोला सहन सा पदमिनी मलिक का बनने आई है रानी अपने साथ हुसन की कलिया भी लाई है एक मगर फरियाद उसकी फकत पुरी करवादो राना रत्न सिंग से एक बार मिलवादो खिल जी उचल पड़ा कह फोरन यह हुक्म दिया था बरे सोक से मिलने का साही फर्मान दिया था वह साही फर्मान दूत ने गोरा तक पहुचाया गोरा जूम उठे उस छड़ बादल को पास बुलाया बोले बेटा वक्त आ गया अब कट मरने का मातरी भुमी मेवार धरा का दूध सफल करने का यह लोहार पदमनी भेश में बंदी ग्रिह जाएगा केवल दस दोलिया लिये गोरा पीछे धाएगा यह बंधन काटेगा हम राना को मुक्त करेंगे घुर सवार कुछ उधर आर में ही तैयार रहेंगे जैसे ही राना आये वो सब आंधी बन जाए और उन्हें चित चोड़ दुर्ग पर वो सकुसल पहुचाए अगर भेद खुल जाए बीर तो पल की देर न करना और साही सेना आ पहुचे तो फिर बढ़ कर रण करना राणा जाए जिधर सत्रू को उधर न बढ़ने देना और एक इवन को भी उस पत्पाओ न धरने देना मेरे लाल लाडले बादल आन न जाने पाए तिल-तिल कट मरना मेवारी मान न जाने पाए ऐसा ही होगा काका राजपुती अमर रहेगी बादल की मिटी में भी गोरों की गंध रहेगी तो फिर आ बेटा बादल सीने से तुझे लगालू हो ना सके सायद अब मिलन अंतिम लाड लडालू यह करबाहों में भर कर बादल को गले लगाया धरती काप गई अंबर का अंतस मन भर आया सावधान कहपुना पत पर बढ़े गोरा सैनानी पोच लिया जट से मुर कर बुढ़ी आँखो का पानी जिसके कारण मिटी भी चंदन है राजस्थानी दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुरबानी गोरा की चातुरी चली राणा के बंधन काटे छाट छाट कर साही पहरदारों के सर काटे लिपट गए गोरा राणा गलती पर पच्ताए सेनापती की नमखालाली देखने अनभर आये पर खिल जी का सेनापती पहले से ही संकित था वह मेवारी चटानी बीरो से आतंकित था जब उसने लिया समझ पदमनी नहीं आई है मेवारी सेना खिल जी की मौत साथ लाई है पहले से तैयार सैन्य दल को उसने ललकारा निकल पराटिडी दल रन का बजने लगा नगारा दिरिष्टी फिरी गोरा की मानी राणा को समझाया रन मत वाले कोरो का जबरन चित चोर पठाया राणा चले तभी साही सेना लहरा कर आई खिल जी की लाखो नंगी तलवारे पड़ी दिखाई खिल जी ललकारा दुसमन को भाग न जाने देना रत्न सिंका सीस काट कर ही बीरो दम लेना तूट परो मेवारी सेरो बादल सिंग ललकारा हरहर महादेव का गर्जा नभ भेदी जैकारा निकल डोलियो से मेवारी बिजली लगी चमकने काली का खप पर भरने तलवारे लगी खटकने राणा के पसपर साही सेना पती तनिक बढ़ा था पर उस पर तो गोरा हिम गिरी सा अड़ा खड़ा था कहा जफ़र से एक कदम भी आगे बढ़न सकोगे यदि आदेश न माना तो कुत्ते की मौत मरोगे रत्न सिंग तो दूर न उसकी चाया तुम्हें मिलेगी दिल्ली की भीसर सेना की होली अभी जलेगी यह कहके महकाल बन गोरा रन में हुंकारा लगा काटने सीस बही समर में रक्त की धारा खिल जी की असंख्य सेना से गोरा घिरे हुए थे लेकिन मानों वे रन में मिर्तिम जय बने हुए थे पूर्य परकासित होता है जैसे अग्रित पापों से, फूल खिला रहता असंख्य काटों के संतापों से, ओ मेवारी सेर अकेला लाखों से लड़ता था, बढ़ा जिस तरफ बीर उधर ही पिजय मंत्र पढ़ता था, इस भी सणरन से दहली थी दिल्ली की दीवारे, गोरा से ट करा कर तूटी खिलजी की तलवारे, मगर कयामत देख अंत में छल से काम लिया था, गोरा की जंगा पर अड़ी ने छिपकर बार किया था, वही गिरे बीरवर गोरा जफर सामने आया, सिस उतार दिया, धोखा देकर मन में हरसाया, मगर वाहरे मेवारी गोरा का धर भी दोरा किया जफर पर बार की जैसे सर पर गिरा हतोरा, एक बार में ही साही सेना पती चीड दिया था, जफर मोहबबत को केवल धर से निर्जिव किया था, जेओ ही जफर कटा साही सेना का साहस लरजा, काका का धर देख बादल सिंग महारुद्र सा गरजा, अरे कायरो निच बांग रोचल से रण करते हो, किस बूते पर जवान मर्द बनने का दम भरते हो, यह कहकर बादल उस छड बिजली बन करके तूटा था, मानो धर्ती पर अंबर से अगनी सीरा छूटा था, ज्वाला मुखी फटा हो जैसे दरिया हो तूफानी, सदिया दोहराएगी बादल की रण रं कहानी, अडी का भाला लगा पेट में आते निकल परी थी, जखमी बादल पर लाखो तलवारे खीची खरी थी, कसकर बांध लिया आतों को के सरिया पगरी से, रंचक डिगान वह पर लइंकर सम्मुख मिर्तिव खरी से, अब बादल तूफान बन गया सक्ती बनी फोलादी, मानों खपर लेकर रं में लरती हो आजादी, उधर बीरवर गोडा का धर अडिदल काट रहा था, और इधर बादल लासों से भूतल पाट रहा था, आगे पीछे दाएं बाएं जम कर लडी लराई, उस दिन समर भूमी में लाखो बादल परे दिखाई, मगर हुआ परिनाम वही की जो होना था, उनको तो करकर अडियों के सोन से धोना था, मेवारी सीमा में राजा सकुसल पहुच गए थे, गोरा बादल तिल-तिल कर रं में खेत रहे थे, एक-एक कर मिटे सभी मेवारी बीर सिपाही, रतन सिंग पर लेकिन रंचक आचन आने पाई, गोरा बादल क पर भारत माता रोई थी, उसने अपनी दो प्यारी जोलंत मरिया खोई थी, धन्यधरा मेवार धन्यगोरा बादल बलिदानी, जिनके बल से रहा पदमिनी का सतित्व अभिमानी, जिसके कारण मिटी भी चंदन है राजस्थानी, दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई क पुर्बानी